बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आसान इलाज के साथ मैं हूं ज़ियाउल्लाह। जिस तरह के आप जानते हैं आजकल का मौसम तब्दील हो रहा है। इस तब्दील होते मौसम में खांसी, नज़ला, ज़ुकाम बहुत आम फैला हुआ है। इसी मुनासबत से आज मैं आपको वेंटोलिन सिरप का मुतबादल बेहतरीन शरबत देसी आपको बनाने का तरीका बताऊंगा। बहुत बेहतरीन बाजारी शरबत से कई गुना बेहतरीन रिजल्ट और उससे बहुत सस्ता। आपने ऐसे करना है कि बरगड़ूसा लेना है 50 ग्राम, मलठी आपने लेनी है 50 ग्राम, अनाब 50 ग्राम, किशचीनी 50 ग्राम, गुद्दा अमलतास की फली को जब तोड़ेंगे तो इसमें स्याह रंग का जो गुद्दा होता है बीज निकाल दें, उसे खुरच लें अंदर से, वो 50 ग्राम लेना है आपने। कलवंजी 20 ग्राम लेनी है। इन तमाम चीज़ों को आपने 2 किलो पानी में भिगो देना है। भिगोने से पहले जो मलठी है उसे हल्का सा कूट लें ताकि वो जब भीगे तो उसका असर जो मुकम्मल तौर पर पानी में आ जाए। 24 घंटे भिगा रहने दें। इसके बाद हल्की आंच पे से उबालना शुरू करें। आग ज़्यादा तेज़ ना हो और 10-20 मिनट, आधा घंटा लग जाए, घंटा लग जाए, कोई मसला नहीं है। जब पानी 3 पाव के राउंड अबाउट रह जाए तो इसे अच्छी तरह उतार लें और ठंडा कर लें। ठंडा करने के बाद इस तरह मलने के बाद किसी चीज़ से पुन लें। इस पानी को फिर दोबारा आग पे रखें और उसमें 1 किलो चीनी मिला दें। अच्छी तरह उसे शरबत को पकने दें। जब उसका दाना किसी जगह पे डालें ऐसे तो वो उसी जगह पे खड़ा रहे तो आपका शरबत बिल्कुल मुकम्मल तौर पर पक कर तैयार हो चुका है। अगर आप शुगर के मरीजों के लिए बनाना चाहते हैं तो चीनी की मिकदार सिर्फ 1 पाव रखनी है आपने, ताकि उनको जो शुगर का मामला वो गड़बड़ ना हो। 1 पाव चीनी में शरबत पका लें। उसके बाद आपने 1.5 ग्राम सतुलुबान नीम गर्म हालत में उसमें शामिल करें, क्योंकि अगर ठंडा हो गया तो उसमें शामिल करेंगे तो फिर वो उसमें मिक्स नहीं होगा। उसमें शामिल कर लें ताकि अगर आपका शरबत ना तजर्बाकारी की वजह से अगर थोड़ा सा कच्चा भी रह जाए तो वो ख़राब नहीं होगा। 1 साल तक आप उसे एयर टाइट रखें तो वो ख़राब नहीं होगा। आप इसे बच्चों को छोटा चाय वाला चम्मच, बड़ों को 1 से 2 चम्मच दिन में 4 बार नीम गर्म पानी में आप पीने के लिए दें। इसके साथ आप बाम की चेस्ट पे अच्छी तरह मालिश भी करें और रात को सोते वक्त पत्ते लेने इसके सफ़ेदे के, इनकी भाप जो है ना ये ज़रूर लें ताकि जो अंदर इन्फेक्शन या स्वेलिंग वगैरह फेफड़ों की नालियों में हो जाती है वो आपकी ख़त्म हो जाएगी। इस तरह खांसी का जो शदीद आजकल हमला हुआ है, इंशाअल्लाह आप इससे बहुत तक महफूज हो जाएंगे, बल्कि मुकम्मल तौर पर आपकी इससे जान छूट जाएगी। अल्लाह ताला हम सब का हामी और नसर हो। इसे ज़रूर बना लें इंशाअल्लाह। बहुत ही आला क्वालिटी का ये वेंटोलिन सिरप है। बच्चों को अगर देना हो तो अगर ज़रूर इसमें शामिल कर लें। ग्लिसरीन सफ़ेद जो है 2 चम्मच, इस बोतल के अंदर 2 चम्मच ग्लिसरीन सफ़ेद वो शामिल कर लें। इससे इसका रिजल्ट बहुत अच्छा हो जाएगा, क्योंकि ग्लिसरीन जो है एंटीसेप्टिक भी है। जब वो अंदर जाएगी तो गले को ख़ास तौर पर इससे बहुत ज़्यादा फाका होगा। गला जो ख़राब हो जाता है वो भी इंशाल्लाह इससे ठीक हो जाएगा। खांसी, नज़ला, ज़ुकाम वगैरह मुकम्मल तौर पर इससे निजात मिल जाएगी। ज़रूर बनाएं, इंशाल्लाह बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा। अपनी दुआओं में याद रखें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।